टाइम किसी का सगा ना होता है, वो रिश्ते मिनटों में बदल देता है। वैसे एक बात बता, तू बाकी सब्जेक्ट्स को तो पेन से लिखता है, लेकिन मैथ्स की प्रैक्टिस पेंसिल से, ऐसा क्यों भाई? भाई जिंदगी ने मुझे हर चीज देने में बहुत कंजूसी की, थोड़ी कंजूसी मैं भी कर लेता हूँ। रबड़ से मिटाकर इन्हीं कागजों पर और सवाल हल कर लेता हूँ।